नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और आज हम टेस्ट करेंगे BGMI गेम को अपने नए Realme P1 Pro डिवाइस में। दोस्तों ये डिवाइस लगभग 2 महीने पहले मार्केट में आया था और जब ये लॉन्च हुआ था तब इसका प्राइस था लगभग 20,000 21,000। मैंने इस डिवाइस को लगभग 15 दिन पहले परचेज़ किया है और अभी अगर आप इसके प्राइस चेक करेंगे तो फ्लिपकार्ट पे आपको 18,000 19,000 या 20,000 के आसपास में मिल जाएगा। उसके अलावा अगर कोई ऑफ़र में आप इसे परचेज़ करते हैं तो आप इसको आसानी से 16 या 17 के आसपास में परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना किसी देरी के मैं इस गेम में रन करने जा रहा हूँ BGMI गेम को। मैं इस डिवाइस को एज ए प्राइमरी डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कई सारे एप्लीकेशन ऑलरेडी इंस्टॉल हैं इस डिवाइस में और मैं बिना किसी देरी के इसमें गेम को रन करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं एक स्टॉप वॉच रन कर देता हूँ ताकि एग्जैक्ट पता चल सके कि कितनी टाइम की गेमिंग करी और क्या परफॉर्मेंस निकली है इस गेम में। मैं एक बार इसमें दिखा देता हूँ। जो बैटरी परसेंटेज है वो लगभग 44% के आसपास है और 50% ब्राइटनेस के साथ हम इसमें गेम को रन करेंगे। तो बिना किसी देरी के हम गेम को कर लेते हैं स्टार्ट। दोस्तों गेम हमारा हो रहा है स्टार्ट और बहुत जल्दी हम इसमें करेंगे BGMI का ज़बरदस्त टेस्ट। दोस्तों गेम हो चुका है स्टार्ट और सबसे पहले हम इसमें चेक करेंगे गेम की ग्राफिक्स सेटिंग्स, किस पर ग्राफिक्स पर हम इसमें गेम प्ले कर सकते हैं मैक्सिमम। तो दोस्तों ग्राफिक्स में जाते हैं। इसमें जो मैक्सिमम सेटिंग्स जो है वो अल्ट्रा HDR प्लस अल्ट्रा तक हम इसमें मैक्सिमम गेम प्ले कर सकते हैं और फ़िलहाल हम इसमें स्मूथ प्लस एक्सट्रीम के साथ BGMI टेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम प्ले करेंगे एक TDM, उसके बाद एक क्लासिक का मैच खेलेंगे। तो सेटिंग को करते हैं सेव और गेम को कर लेते हैं स्टार्ट। दोस्तों मैं कोई प्रो गेमर नहीं हूँ लेकिन आपको एक एक्सपीरियंस दे सकता हूँ कि किस तरीके की गेमिंग ये फ़ोन आपको निकाल के देगा अगर आप इसको गेमिंग पर्पज़ के लिए परचेज़ कर रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप देखिए इस गेम प्ले को। ये सब स्क्रीन में चेक कर सकते हैं, कोई भी ड्रॉप अभी तक प्रो देखने नहीं मिला। तो एक DD हमने इसमें ख़त्म कर दिया है। लगभग 7 मिनट की गेमिंग हमने करी और जो परफॉर्मेंस अभी तक निकली है वो बिल्कुल परफेक्ट है, यानी कि जिस सेटिंग्स में हम इसे खेल रहे हैं उस सेटिंग में इसने परफेक्ट गेम प्ले हमें निकाल के दिया है। और अभी हम रन करेंगे एक क्लासिक का मैच लिविक में। हाँ 13 मिनट की गेमिंग में कर चुका हूँ और अभी तक ये फ़ोन अच्छा चल रहा है। मतलब किसी भी तरीके का कोई ऐसा मोमेंट कैप्चर नहीं हुआ है जहाँ पे मैं ये बोलूँ कि ये फ़ोन लैग कर रहा है। तो हमारा क्लासिक मैच हो चुका है ख़त्म और टोटल गेमिंग टाइम है लगभग 26 मिनट की गेमिंग हमने इसमें करी है और जो गेम प्ले निकल गया है काफ़ी हद तक अच्छा है। कहीं कहीं पे फ्रेम ड्रॉप देखने को मिले हैं, ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप नहीं आए थे इस गेम के दौरान और TDM में तो बिल्कुल भी कोई फ्रेम ड्रॉप नहीं आया था। क्लासिक में ज़रूर कहीं कहीं पे ड्रॉप देखने को मिले थे जो कि 50 तक आए थे और उससे नीचे इसमें कोई भी मतलब फ्रेम ड्रॉप नहीं आया है। तो अगर आप इस डिवाइस को परचेज़ कर रहे हैं, आप कोई ज़्यादा हैवी गेमर नहीं है, आप 1 आध घंटे की गेमिंग करते हैं तो ये डिवाइस आप डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जो बाकी परफॉर्मेंस इस डिवाइस की है काफ़ी अच्छी है, कैमरा भी ठीक ठाक चलता है इसका
और कर्व डिस्प्ले के साथ आता है, बजट में है। इस टाइम अगर आप फ्लिपकार्ट पे इसको ऑनलाइन परचेज़ करेंगे किसी भी ऑफ़र में तो ये आपको 17,000 के नीचे भी पड़ सकता है। हालांकि मैंने ये डिवाइस सिर्फ 15,812 का परचेज़ किया था। वो एक ऑफ़र टाइम में मैंने परचेज़ किया था, मेरे पास ICI कार्ड था, उसके थ्रू मैंने इसको परचेज़ किया था। तो इस रेंज में भी आपको ये मिल सकता है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये इस प्राइस रेंज का बेस्ट फ़ोन है, आप डेफिनेटली इसके लिए परचेज़ कर सकते हैं इस डिवाइस को।